लैंडिंग एंड टेक ऑफ के वक्त जब ये बर्ड्स एरोप्लेन के विंड स्क्रीन और इंजन से टकराती हैं तब एक्सीडेंट्स होते हैं। क्या इस एक्सीडेंट की वजह से पूरा प्लेन क्रैश हो सकता है? ये बर्ड्स जब विंड स्क्रीन पर टकराती हैं तो पायलट को प्लेन उड़ाने में दिक्कत होने लगती है। ऐसे केस में तो फिर भी पायलट प्लेन को सेफ लैंडिंग करवा लेते हैं। खतरे की बात तब है जब ये बर्ड्स प्लेन के इंजन के फैन से टकराती हैं। उस केस में कंप्रेशर में बर्ड्स के टुकड़े फंस जाते हैं और वेंटिलेशन की कमी से इंजन का टेम्परेचर 210 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाता है और कंबशन चैम्बर में फ्यूल को प्रॉपर ऑक्सीजन ना मिलने पर फ्यूल लिक्विड फॉर्म में ही टरबाइन से बाहर निकलने लगता है और जैसे ही बाहर निकलता है ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ जाता है और उसमें आग लग जाती है और साइड के इंजन में ब्लास्ट हो जाता है।